वर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना ओडिशा पाई पुणी लघुचाप प्रभाव में 19 तारिख पर्यंत हो पारे प्रबल वर्षा। नमस्कार दर्शक बंधु मु चंदन आपण देखुछंती G7 ओडिया। तेबे एहाकु नहीं कौन रही सूचना आसंतु जानिबा। भिडियोटी आरंभ करने पूर्व मु आपनकु कहि रखिबी जदि ए पर्यंत आम चैनल को सब्सक्राइब करिनाहांती तेबे सब्सक्राइब करी पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को क्लिक करंतु। अंडमान सागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होईछि। एही लघुचाप क्षेत्र एबे पश्चिम उत्तर पश्चिम अभिमुखे गति करुछि। एहा अधिक घनीभूत होई अवपातर रूप नेब। एहार प्रभाव ओडिशा रे पड़िबो। पाग मेघुआ रहिबा सह आसंता 19 तारिख जाय वर्षा संभावना थिबा भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना दैछि। एहा सहित जड़ित घूर्णिबलय 5.8 किलोमीटर पर्यंत व्यापी। आगामी 24 घंटा रे एहा पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो। तेबे दर्शक बंधु आपनकु आम भिडियोटी भल लागितिला आम भिडियो को गोटे लाइक करंतु और सबुदिन एमिति नवा नवा खबर जानिबा पई आम G7 ओडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करंतु।